आप देख रहे हैं आसपास सब हरियाली है मेरे आसपास। मैं आपको ये इसीलिए दिखा रहा हूँ। आप हॉलीडेज लेकर, छुट्टी लेकर, हवाओं में, नेचर में आकर ठंडे दिमाग से, शांत मन से सोचिए। मैं आपको इतना ही सजेशन दे रहा हूँ कि मैंने आपको पहले भी कहा है कि रैट रेस से एक बार आराम से छुट्टी लेकर, हॉलीडेज लेकर शांत मन से सोचिए कि आप क्या कर रहे हैं, आप क्या करने वाले थे और आपको क्या करना है। ये रिव्यू करने के लिए आपको हॉलीडेज लेकर ठंडे दिमाग से सोचना ही पड़ेगा। इसीलिए मैं आपको ये मैसेज देना चाहता था। शुक्रिया।